ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وطبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وقال الله تعالى في مقام آخر رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وقال الله تعالى في مقام آخر ويل لكل همزة لمزة صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المبين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اسٹیج پہ جلوہ بار معزز علماء کرام شورائے اعظم نقیب ہندوستان پنڈل میں بیٹھے معزز سامعین کرام پردہ میں بیٹھی پردہ نشین خواتین اسلام میرے عزیز بچوں نوجوان ساتھیوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ایک کچھ لوگ میرے سلام کا جواب دیئے او دیگے کی بلن آمی بوشتے پالم اللہ نبیر فرمانا چھے جو دی تمہا کے کوئی سلام کرے انار سلام میرے بھالو جواب دو ایک بار آر چیشٹا کر چھی دیکھ چھی کتو لوگ امار سلام میرے بھالو جواب دی چھے السلام علیکم ورحمت اللہ ماشاءاللہ ابھی آزان ہوئی آزان ہوئی نا اچھا سب انتظار میں تھی کہ ککھنی آزان ختم ہے ارے بولی انتظار میں نہ تھے دیکھئے بہت افسوس کا مقام ہے اے بابو اے ادھر کھڑے بیٹھ جائیے بیٹھ جائیے جو رضاکار لوگ ہیں وہ زیادہ آواز سے گفتگو نہ کیجئے بیٹھ جائیے بابو مائک والا آپ چھڑ چھار مت کیجئے آپ بھی بیٹھ جائیے اطمینان سے بیٹھ جائیے کھینی چھونتے کھینی بنا کھائے کہ محمد بھی بیٹھ جائیے اذان کے بارے میں اذان کی جو فضیلت ہے علماء جو فرماتے ہیں اذان کے بارے میں کہ کل قیامت کے دن حشر کے میدان میں جو اذان دینے والا ہوگا اس کی گردنیں بہت اونچی ہوگی حشر کے میدان میں اونچے گردنوں والا ہوگا وہ بڑا حسین و جمیل بڑا خوبصورت ہوگا تو اہلِ محشریوں پوچھیں گے کیے جیو اللہ کے فرشتے کہیں گے یہ وہ لوگ ہیں جو مسجدوں میں اذان پکارا کرتے تھے اللہ کی صدا کو بلند کرتے تھے قربان جاؤ مسلمانوں نوجوانوں آجا اس میں ثواب ہے وہی ثواب آپ کو بھی ملے گا جو اذان دینے والے کو جو ثواب ملے گا وہی ثواب آپ کو بھی ملے گا کیسے علماء فرماتے ہیں کہ جب اذان ہو تو ہر الفاظ کو آپ دہرائیے جیسے کہ مؤذن نے کہا اللہ اکبر اللہ اکبر تو آپ بھی اللہ اکبر اللہ اکبر پڑھئے اشہد اللہ الہ الا اللہ اشہد اللہ الہ الا اللہ ان کے بعد اذان کے بعد آپ جو بھی دعا مانگو گے اللہ آپ کی دعا کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے لیکن یہاں فرصت ہے نیک اچھا دیکھئے گا ہم لوگ کی مسجدوں میں جو اذانیں ہوتی ہیں تیرہ لفظ اذان میں کفریہ ہے تیرہ لفظ جیسی اذان ہونی چاہیے ہم لوگ ویسی اذان نہیں دے پاتے اپنی مسجدوں میں ایک ایک مؤذن ایسا اذان دیتا ہے کہ ستلو بچہ اٹھی ڈری بھئی اذان کا معنی کیا ہے
डेविड गोल्ड ऑस्ट्रेलिया का पादरी 40 साल तक गिरजाघर में चर्च में पादरी गिरी किया, सिर्फ अजान सुना, अजान की आवाज ने उसे मुतासिर कर दिया। अजान जब हुई अल्लाह अकबर कबीरा, उसके दिलों पे बात असर कर गई। अब मस्जिद के अंदर में दाखिल हुआ, अजान सुनता रहा सुनता रहा सुनता रहा। जब अजान खत्म हुई तो वहां के इमाम साहब से कहा मुझे कुरान चाहिए। कुरान को रिसर्च किया, स्टडी किया और मजहब इस्लाम में कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ के मुसलमान हो गया। अजान में मिठास होनी चाहिए ना भाई, लेकिन मोजिन वैसा मोजिन तलाश करनी होगी, वो मोजिन तनखा लेगा। यहाँ फ्री में नहीं, बीरीपी के फेकल के आज मैं कम खराब है। बोलिए अजान में असर होगा, असर करेगी बात। वैसा मोजिन तलाश करना करनी होगी आपको, वो मोजिन आपसे तनख्वाह लेगा। आप तनख्वाह कितना दीजिएगा? 5,000। इमाम साहब को तो 5,000 मिलेगी, तो मोजिन को 5,000 कहां से मिलेगा? ये अफसोस का मकाम है मुसलमानों। इमाम सरदार होता है, कोई मुखिया होगा वो अपनी जगह पे होगा, कोई प्रधान होगा वो अपने घर में होगा, कोई एमएलए होगा वो अपने घर में होगा, कोई एमपी होगा वो अपने घर में होगा, लेकिन जिस मोहल्ले का वो, जिस मस्जिद का इमाम है उस मोहल्ले का वो सरदार है। लेकिन हम लोग वो मकाम इमामों को नहीं देते, देते हैं, अरे देते हैं, बोले नहीं। चाय की दुकान में बैठे हुए इमाम साहब मोटरसाइकिल लेकर गुजरा, देखिए देखिए वो स्पीड, देखिए कहां से उड़ी है वो। अब फिर जोहर की अजान होगी, उसी के पीछे जाके नमाज पढ़ेगा, उसी की गीबत कर रहा है उसी के पीछे नमाज पढ़ेगा। ये तो अल्लाह के रसूल जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में वो मुनाफिक लोग किया करता था, अल्लाह के रसूल के पीछे में नमाज भी पढ़ता था। अब कुछ मुनाफिक जब मस्जिद से बाहर निकलता था तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ बातें भी करता था। तो इसलिए मेरे भाइयों, मेरे नौजवानों, अजान जब हो, अजान जब हो, बेहतर यही है कि सारा काम छोड़कर पहले अजान सुनिए, अजान के जवाब को दीजिए। सारा काम छोड़कर अल्लाह के अजान में हाथ उठाने उठाना ये कोई जरूरी नहीं दुआ के लिए। اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة أتي سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. يا أذان کے بعد کی دعا ہے، یہ أذان کے ارے بولیے بعد کی دعا، اس کو یاد کون کرے گا؟ मौली साहब याद करेगा? आज त्रासनी की करवे। एक अजान आपने सुन ली, एक अजान का जवाब दे दिए, तो उलमा फरमाते कि अब दूसरी मस्जिद में अजान हो रही है तो उसका उसका जवाब देना जरूरी नहीं है आप पर। हाँ, अगर आप दे दें तो बेहतर है, ना भी दे तो कोई पकड़ नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं कहना ये चाह रहा था आपसे कि जब आपकी मस्जिद में अजान हो तो आप खामोश हो जाए, कोई काम कर रहे हैं। ओ हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह तआला कुर्बान, मदीने में जब अजान होती थी ना, मदीने में जब अजान होती थी, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, जो जहां है वही खड़ा रह जाता है, हिलता नहीं था। बाजार में खड़ा है, चल रहा है, रुक गया,
कोई कुल्हाड़ी उठाया हुआ है लकड़ी फाड़ने के लिए, कुल्हाड़ी यहाँ पहुंचा खड़ा है, कुल्हाड़ी नहीं रखेगा बदन हिलेगा, अजान हो रही है, कोई खाना खा रहा है लुकमा उठाया है यहाँ तक हाथ पहुंचा है यहीं तक लाकर खत्म कर दिया है कि अजान हो रही है। जब तक अजान खत्म नहीं हो जाएगी किसी काम में हाथ नहीं लगाएगा। बेहतर तरीका यही है। अजान क्यों दी जाती है? ये नमाज के लिए बोलावा है, नमाज के लिए बोलावा है कि मुसलमानों आ जाओ, अब अल्लाह की इबादत का वक्त हो चुका है, अल्लाह के घर में आ जाओ, अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह को याद करो। अल्लाह कुरान में इरशाद फरमाता है, फज़कुरूनी अज़कुरकुम वश्कुरूली वला तकफुरून। कुर्बान जाओ कि मेरा बंदा तुम मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूंगा, मेरा शुक्र अदा करो। कुर्बान जाओ, अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाह कसीरा व सुभानअल्लाह बुकरतु वसीला। इंशाअल्लाह अजान का अदब करेंगे, हाथ उठाइए इंशाल्लाह करेंगे। चाय की दुकान में बैठे हैं, चाहे वो कहीं चौक चौराहे पे, जब भी अजान की आवाज आपके कानों से टकराए, थोड़ी देर के लिए गुफ्तगू बंद कर दीजिएगा, बातचीत नहीं करना है, गुफ्तगू नहीं करनी है। अभी अदब है, कुर्बान जाओ, जो अजान की बेअदबी करेगा अल्लाह उससे नाराज हो जाएगा। मौजूद सामईनी किराम, ये मस्जिद का जलसा है इंशाअल्लाह। अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हुए मैं चाहता हूँ कि हमद बारी ताला के चंद अशआर, अगर आपकी इजाजत हो तो मैं सुना दूं। अरे सुना दे। मेरा माबूद है, मेरा माबूद है, मेरा मकसूद है, जर्रे जर्रे में यारब तू मौजूद है। मेरा माबूद है, मेरा मकसूद है, जर्रे जर्रे में यारब तू मौजूद है। हाँ फकत जात तेरी ही मसजूद है, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं। फर्श से अर्श तक धूम ही धूम है, फर्श से अर्श तक धूम ही धूम है, तू है हाकिम ये बंदा तो महकूम है, बेशक बेशक तू है हाकिम ये बंदा तो महकूम है। मुझको मालूम है, सबको मालूम है, मुझको मालूम है, सबको मालूम है, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं, तुझसा सुभान अल्लाह बोले माशाल्लाह। तूने मूसा को दरिया में रास्ता दिया, तूने मूसा को दरिया में रास्ता दिया, गोद में तूने ईसा को बुलवा दिया, गोद में तूने ईसा को बुलवा दिया, अपनी कुदरत का जलवा भी दिखला दिया। तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं। तेरी निस्बत का हर दम तलबगार हूं,
फजल कर दे खुदा मैं तो बीमार हूँ, हर दम तलबगार हूँ, फजल फजल कर दे खुदा मैं तो बीमार हूँ, मैं गुनहगार हूँ, मैं सियाकार हूँ, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं, तुझसा को अल्लाह से मोहब्बत करो, कुर्बान जाओ। दुनिया में लोग बगैर मतलब की मोहब्बत नहीं करते। दुनिया में कोई बगैर मतलब का मोहब्बत करता है? बोलिए, ओ मेरा अल्लाह अकेला है, मेरा अल्लाह अकेला है, बगैर मतलब का अपने बंदों से मोहब्बत करता है। कुर्बान जाओ, कोई मतलब नहीं है, फिर भी मेरा अल्लाह प्यार करता है, फिर भी मेरा अल्लाह मोहब्बत करता है। ये सुनो सुनो सुनो, घर के अंदर में बाप का कहना बेटा ना माने, बाप गुस्सा हो जाएगा, बाप दो चार दिन समझाएगा, हफ्ता दिन समझाएगा बेटा को, एक महीना समझाएगा, बेटा नहीं मानेगा तो बाप बीवी से कह देगा, समझा रहे? इधर खाना बंद करे, खाना बंद करे। माँ तो माँ है ना, माँ अपने शोहर को समझा दी, अच्छा मैं समझा दी, ते गुस्सा मत करो, जवान बेटा जी रखो, कहें बोल लो जी। कुछ दिन के बाद फिर बेटा कहना नहीं मान रहा है तो बाप गुस्से में आया, गुस्से में आके बाप कहता है मेरे घर से तू निकल जा, तेरे लिए मेरे घर में कोई जगह नहीं है। कुर्बान जाओ मुसलमानों, नौजवानों, बाप एक दिन गुस्से में आकर खाना बंद कर देता है, बाप गुस्से में आकर एक दिन बेटे को घर से निकालने के लिए तैयार हो जाता है। मुसलमानों जरा जवाब दो, मेरे नौजवानों जरा जवाब दो, मेरे बच्चों जरा जवाब दो, ईमानदारी से। हम अल्लाह की नाफरमानी कर रहे हैं, हम गुनाह पे गुनाह किए जा रहे हैं, क्या कभी अल्लाह ने हमारा खाना बंद किया? अल्लाह ने इज्जत में कोई कमी दी? इज्जत में भी कमी नहीं दी। कुर्बान जाओ, हम क्या क्या करते हैं मेरा अल्लाह सब जानता है। मोहल्ला वाला ना जाने, पड़ोसी ना जाने, बस्ती वाला ना जाने, दुनिया का इंसान ना जाने, लेकिन मेरा अल्लाह जानता है। लेकिन फिर भी मेरे ऐबों को अल्लाह सत्तारी का पर्दा उड़ा कर छुपा के रखा है। कुर्बान जाओ मुसलमानों, नौजवानों, अरे उस अल्लाह से मैं तो कहता हूँ उस अल्लाह पे मर जाओ फिर भी कम। अरे इसको बोलिए भाई, ना ये डिस्टर्ब मत कीजिए, ये 4G अभी 3G 4G 5G बोलो ना, 3G 4G 5G ये सब मोबाइल वही है। हे देखिए वीवो का है, एक जमाना हम लोगों का जमाना था, मुफ्ती मुश्ताक साहब का जमाना शायद नहीं होगा। मुफ्ती मुश्ताक साहब की उम्र कितनी हुई? तो आप कहां से उस वक्त होंगे, हम लोग होंगे। और कुर्बान जाइए, हम लोगों के जमाने में ये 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 मोबाइल नहीं था, 3G 4G 5G नहीं था। हाँ था क्या, उस्ताद जी अब्बा जी मुंशी जी एक के थपरम नेटवर्क का भी यही तीन था। खुश हो जा बेटा, बात करना, गुफ्तगू करनी होगी, थोड़ा सा बाहर चले जाइएगा, डिस्टर्ब हो जाता है बेटा, बुरा नहीं मानना है, अल्हम्दुलिल्लाह बैठो, दिल जमी, फोन को साइलेंट कर दो, साइलेंट कर दो। बाबू बैठ जाइए, बाबू नहीं शोरगुल मत। तो मैं ये कह रहा था अल्लाह से मोहब्बत करो, अल्लाह से लौ लगाओ, अल्लाह की कुर्बत हासिल करो। तो अल्लाह की मोहब्बत हासिल कैसे होगी ये भी देखना होगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम
ए बाबू थोड़ा सा रुक जाइए ना, काहे के लिए परेशान कर रहे हैं आप? लगते हैं इसमें रजाकार लोग हैं, ये लाठी लेकर काहे घूम रहे हैं? उधर जाके बात की बात, कहा कि एक जलसा में एक आदमी से लाठी लेकर घूम रहा था, एक आदमी उठ के जा रहा था। बोले वो दो जलसा खड़ा पड़ी थी, बोले बाबू काहे लाठी लेकर घूम रहे हो, बैठो ना जलसा सुनो ना। तो बोली ने ते तकरीर करन हम ओकरा ढूंढे, ई जे तोरा कलकत्ता से बोलल कौन वो छे कहां, ओकर एक टेंग नहीं रहती है ना। हजरत मूसा अलैहि सलाम रास्ते से गुजर रहे थे, एक देखा बकरी चरवा को, बकरी चरवा को देखो अल्लाह कितना प्यार करता अपने बंदे से। बकरी चरवा से को देखा तो बकरी चरवा नौजवान लड़का था, वो कह रहा था या अल्लाह आप कहाँ हैं, अगर आप हमको मिल जाते, आपका पैर दबाते, मालिश करते, बकरी का दूध धोते, आपको गट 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 पिलाते। मूसा अलैहि सलाम सुने तो रुक गए। आपने बोला इधर इधर, वो चर बकरी चरवा करीब आया, बोला कहिए, बोला क्या बकरा बे? बोला हम अल्लाह को कह रहे हैं। मूसा अलैहि सलाम ने डांटा, डांटा तो बकरी चरवा घबरा गया, घबरा गया तो भागने लगा, ओ भागा। तुरंत हजरत जिब्रील अमीन अली सलातुल तस्लीम तशरीफ लाए, कुर्बान जाओ अल्लाह की वही नाजिल होगी। मूसा ये तूने क्या किया, मेरे बंदे का दिल तुमने तोड़ दिया। मूसा मुझसे बात बात में होगी, पहले उसे मनाओ। कितनी मीठी अंदाज में हमसे वो बात कर रहा था, कुर्बान जाओ अल्लाह खाने से पाक है, अल्लाह पीने से पाक है, लेकिन वो बकरी चरवाह कह रहा था कि या अल्लाह काश अगर तू मुझे मिल जाता, तेरा बदन दबाता, तेरे सर की मालिश करता, या अल्लाह तेरे सर की धूली निकालता, या अल्लाह बकरी की दूध धोकर तुझे पिलाता। और कुर्बान जाओ हजरत मूसा अलैहि सलाम भागे, अब भागे भागे, देखे वो लड़का देख रहा है पीछे पलट के मूसा अलैहि सलाम, अरे रुको, वो लड़का वहां हमने रुके, वो लड़का समझ रहा है पकड़ेगा तो मारेगा। मूसा अलैहि सलाम अरे रुको, कोई बात नहीं रुको, जितना बोले रुको वो स्पीड और बढ़ा दे रहा। कुछ दूर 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 जाने के बाद वो लड़का मिला, हजरत मूसा अलैहि सलाम ने कहा कि क्या कह रहे थे, फिर सुनाओ कुर्बान। यार कर कर के देखो, अल्लाह कहता मेरा बंदा तुम मेरे तरफ एक बालिश चाहोगे ना, एक बालिश से बढ़ोगे, हम दस हाथ तुम्हारे तरफ बढ़ेंगे, और तुम चल कर मेरे मेरे तरफ आओगे, हम दौड़ कर जाएंगे। सुभान अल्लाह, बोले तमाशा। अल्लाह कहता है तुम चल कर आओ, हम दौड़ कर तुमसे मिलने जाएंगे। ऐसा कोई प्यार करने वाला। एक बात याद रखे, घर में कोई मुसीबत परेशानी आ जाए, घर में कोई मुसीबत दुख परेशानी आ जाए, आप किसको बुलाइएगा? बाबा को बुलाइएगा, बाबा कहाँ जाओ, भैया को बुलाइएगा, भैया कहाँ जाओ, फुटकी में को बुलाइएगा, फुटकी में कहाँ जागे, यहाँ पे नहीं गए, फुटकी में चूल्हा करो। अच्छा देखिएगा, फुटकी की माँ सुनी, उसको आने में आपके पास टाइम लगेगा, 30 सेकंड, 1 मिनट लगेगा। भाई दूसरा रूम है, उसको आने में आपके रूम में टाइम लगेगा, लेकिन वाह मेरे अल्लाह, वह मेरा रब, कुर्बान जाओ मेरा अल्लाह कहता मेरा बंदा जब तू मुझे पुकारता है ना, तो मेरे तेरे शहर रग, जो रग रग है, नस है, जिसको नस बोलते हैं, इससे भी ज्यादा मैं करीब। पुकार करके तो देखो, मुझे याद करके तो देखो, अगर मैं तेरी तकदीर ना बदल दूं फिर कहीं, मुझसे मोहब्बत करके तो देखो, मुझसे दिल लगा कर तो देखो, अगर मैं तेरी तकदीर ना बदल दूं तो फिर कहना। अल्लाह कुरान में कहता है वकाला रब्बुकुम उदउनी अस्तजीब लकुम, मेरा अल्लाह कहता है मेरा बंदा मुझे पुकारो, मुझे पुकारो, मैं तेरी दुआ कबूल करूंगा, मुझे पुकारो तो सही। मुझसे मांगो तो सही, हमें मांगने नहीं आता, हमें मांगने ही नहीं आता,
قربان جاؤ مسلمانوں نوجوانوں میرے بچوں اللہ سے مانگنا سیکھو اللہ سے مانگنا سیکھو اللہ تیری تقدیر بدل دے گا اللہ سے باتیں کرو اللہ سے باتیں کرو جب بھی کوئی مصیبت کوئی پریشانی میں گھر جاؤ نا کوئی کام حل نہیں ہو رہا ہے اللہ سے بات کرو اللہ سے بات کرو کیسے بات کرو ارے اللہ سے لاڈلے لاڈ کی طرح بات کرو بیٹھو یا اللہ آپ ہم سے ناراض ہیں یا اللہ تم مجھ سے ناراض ہیں یا اللہ میرا فلا کام نہیں ہو رہا یا اللہ میں بہت پریشان ہوں قربان جاؤ اللہ سے گفتگو کرو اللہ سے باتیں کرو دیکھو اللہ کام کو کیسے آسان کر دیتا ہے دیکھو اللہ مشکلوں کو کیسے آسان کر دیتا ہے ہمیں تو مانگنے نہیں آتا ہمیں تو بات کرنے نہیں آتی ہے اللہ کہتا ہے تم ہم سے مانگو ہم تمہاری دعا کو قبول کریں گے انشاءاللہ اللہ سے مانگیں گے اللہ انشاءاللہ میدان ہو جنگل ہو گھر ہو مسجد ہو جس جگہ جہاں پر جہاں پر ہو وہیں پہ اللہ سے مانگو میرا اللہ وہاں بھی سنے گا اس جگہ بھی سنے گا میدان میں بھی سنے گا گھر میں بھی سنے گا مسجد میں بھی سنے گا دروازے میں بھی سنے گا ٹرین میں بھی سنے گا ہوائی جہاز میں بھی سنے گا مانگ کر تو دیکھ مانگ کر تو دیکھ قربان جاؤ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین جمع دھگرا ہو اے آپ کو جائے گا آپ کو جوے ہے لگلو متلن جوے ایک دن چمری بڑی مسجد نبوی میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لیٹے ہوئے اچھا مدینے میں ایک آدمی تھا گویا دانا دا کر کے وہ روٹی کھاتا تھا اب وہ چھپ چھپ کے دانا گاتا تھا ویسے تو وہ تو منع تھا لیکن وہ چھپ چھپ کے بیچارہ وہ کسی دروازے پہ جا کر کے کچھ گاتا تھا تو لوگ روٹی بوٹی کھلا دیتا تھا لیکن بوڑھا ہو گیا آواز ختم ہو گئی بدن کی طاقت بھی ختم ہو گئی اب گانا گا نہیں سکتا ہے اب کوئی کسی کو گانا سنا نہیں سکتا ہے اب روٹی کیسے ملے بڑا مجبور ہو گیا مجبور ہو گیا قربان جائیے اللہ اکبر کبیرہ آہ علماء فرماتے ہیں جب وہ مجبور ہو گیا تو ایک روز بڑا شرمندہ ہوا اور اللہ سے بات کیا اللہ سے ارے بولو بھائی اللہ سے اللہ سے گفتگو کیا کہ یا اللہ میں کس زبان سے تجھ سے گفتگو کروں یا اللہ میرا زبان تو ناپاک ہے یا اللہ میں زندگی بھر تیری نافرمانی کیا یا اللہ گانا گانا گناہ ہے میں گانا گا کر پیٹ بھرتا تھا لیکن اللہ میں نے سنا ہے کہ تو بڑا رحیم ہے بڑا رحیم ہے تو اے اللہ اب آواز تو ختم ہو گئی اب کوئی گانا سننے کو تیار نہیں بھوک لگی ہے مولا کھانے کا انتظام نہیں ہے اتنا بولنا تھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی میں سوئے بیٹھے اللہ نے القا کیا حضرت عمر فاروق کو اٹھایا کہ عمر تو سویا ہوا ہے جنت البقیع میں میرا ایک بندہ بھوکا ہے اسے کھانا کھلا جائے یہ کون کس کو جگا رہا اللہ خلیفۃ المسلمین ہیں امیر المومنین ہیں خلیفہ دوم ہیں یہ وہ ہستی ہے جس کے بارے میں آمینہ کے لال نے ارشاد فرمایا کہ میرے بعد اگر نبوت کا دروازہ کھلا ہوتا اگر کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتا فاروق رضی اللہ تعالیٰ آنکھ کھلی اٹھے بیٹھے اور بغیر چپل پہنے جوتا پہنے دوڑے جنت البقیع قبرستان کی طرف مسجد نبوی ہے یہ مسجد نبوی ہے اس کے یہ سائٹ میں جنت البقیع قبرستان ہے بہت بڑا قبرستان ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہیں لیتے ہوئے ہیں نہ جانے کتنے صحابہ اسی قبرستان میں لیتے ہوئے ہیں حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول کی بیٹی اسی قبرستان میں لیتی ہوئی ہے اچھا وہاں کی قبریں کیا ہم لوگوں کی قبریں تھوڑی بہت اونچی ہو جاتی ہے وہاں مدینے میں دیکھا جنت البقیع ہو جنت المعلا ہو وہاں کی قبرستان جو قبر ہوتی ہے نا وہ قبر اونچی نہیں ہوتی نہ ایک بالش زیادہ
थोड़ा थोड़ा थोड़ी ऊपर ज्यादा नहीं, हम लोग तो कोहान की तरह बना देते हैं, यहाँ तक बना देते हैं। कुर्बान जाओ हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु जन्नतुल बकी कब्रिस्तान की तरफ भागे और कुर्बान जाइए। वो शख्स जब देखा कि अमीरुल मोमिनीन दौड़े आ रहे हैं वो भागा, बोला बाप खैरियत नहीं है मेरी आदमी। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला इरशाद फरमाते कि भाई रुको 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 रुको, वो बोलता मैं नहीं रुकता। और कुर्बान जाओ हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला नु कह रहे हैं कि मैं अपनी मर्जी से नहीं आया हूँ, मुझे भेजा गया है। कुर्बान रुको ठहरो तो सही, मैं भेजा गया हूँ। वो शख्स रुका और कुर्बान जाइए हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला नु करीब हुए, आपने सलाम किया, आपने कहा कि अल्लाह का बंदा मैं अपनी मर्जी से नहीं आया, मुझे भेजा गया है। वो शख्स कहने लगा किसने आपको भेजा, कहा कि मुझे मेरा अल्लाह ने भेजा है, मेरे अल्लाह ने मुझे भेजा है तुम्हारे पास में, तुम्हें भूख लगी है तेरे खाने का मैं इंतजाम कर दूंगा। इतना सुनना था कुर्बान जा, कहा कि वाह मेरे मौला, सारी जिंदगी गुनाह करता रहा, सिर्फ एक बार तुझे पुकारा तो अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक को दौड़ा दिया, एक चीख मारी वही इंतकाल कर गया, चीख मारी इंतकाल कर गया। इसे कहते हैं, इस दिल से कहते हैं मोहब्बत, अल्लाह से लो लगाओ, अल्लाह से मोहब्बत करो, वो जात है अल्लाह अकबर कबीरा। कुर्बान जाओ हम गुनाह पे गुनाह करें, हम खता पे खता करें, हम नाफरमानी पे नाफरमानी करें, लेकिन फिर भी मेरा अल्लाह तीन वक्त नहीं चार चार पांच पांच वक्त ठुसा ठुसा के खिलाता है। बिरयानी खिलाता है, मटन खिलाता है, पुलाव खिलाता है, खीर खिलाता है, भात खिलाता है, रोटी खिलाता है, हम जो चाहे वो खिलाता है, जो कपड़ा चाहे वो कपड़ा पहनाता है, इज्जत की जिंदगी दिया है। ओह हो, ये बेटा बेटा जैसी नेमत दिया है, बेटी जैसी रहमत दिया है, नेक बीवी दिया है, और कुर्बान जाओ रिश्तेदार दिए हैं, मोहल्ले वाले पड़ोसी अच्छे दिए हैं। अल्लाह की नेमतों का शुमार गिनना चाहोगे गिन ना पाओगे। फबे आइए आलाए रब्बिकुमा तुकज़िबान, मेरा अल्लाह कहेगा मेरा बंदा मेरी किन किन नेमतों को झुठलाओ। इंशाल्लाह सच्ची मोहब्बत करेंगे अल्लाह, इंशाल्लाह करेंगे हाथ उठाओगे अल्हम्दुलिल्लाह सच्ची इंशाल्लाह। बस ये अल्लाह का घर है, ये मक्की मस्जिद मस्जिद अल्लाह का घर है। और कुर्बान जाओ कौन अल्लाह, वो अल्लाह जिसकी शान ये है अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। कौन अल्लाह, वो अल्लाह जिसकी शान ये है हुवल्लाहु लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अलिमुल ग़ैबि वश्शहादति हुवर रहमानुर रहीम। हुवल्लाहु लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अलमलिकुल क़ुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون। कौन अल्लाह, ए बाबू बैठ जाओ, मस्जिद में इमाम साहब तकरीर कर रहे थे जुमे में, लोगों अल्लाह सबको खिलाता है, अल्लाह सबको खिलाता है, यहां तक के मिट्टी के नीचे जो कीड़ा मकोड़ा है अल्लाह उसको भी खिलाता है, यहां तक के पत्थर के अंदर में जो कीड़ा है अल्लाह उसको भी खिलाता है। एक नौजवान खड़ा हुआ, बोले ओ मौली साहब रुको रुको रुको, ये बात तो समझ में आलो हम रहो कि ठीक से अल्लाह सबे खिलावे, ये बात सही है अल्लाह सबे खिलावे, अगर हम ने खबो तो अल्लाह की रंग खिले, अगर हम अल्लाह खिले थे देख लेते। तो इमाम साहब ने कहा कि फिर भी अल्लाह खिलाएगा, बोला कैसे खिलाएगा, बोला खिलेबे करेगा, बोला हम नहीं खाएंगे, अल्लाह कैसे खिलाएगा, बोला जो घर आया हड़ताल खाना नहीं खा रहा, ओ जुमे की नमाज पढ़ के आया दोपहर में खाना नहीं खाया, रात में खाना नहीं खाया, सुबह भी नाश्ता नहीं खाया, माँ कहती है बेटा खा ले मेरे लाल खा ले कमजोर हो जाएगा बेटा खा ले, बोले माँ से कहने लगा नहीं माँ मैं देखना चाहता हूँ अल्लाह कैसे खिलाता हम खाना खाए नहीं। माँ परेशान हो गई, माँ बोली कि बेटा खाना खा लो नहीं तो कमजोर हो जाओगे, बाबू हम सब देख रहे हैं, ए बेटा ये क्या है, सब शैतान तुरे पेटम घुस गुलो से, नहीं बेटा ये दीनी मजलिस है, थोड़ा सुनो इधर आ जाओ, यहां वो यहां वो
माँ परेशान हो गई। माँ तो माँ होती है ना, अरे माँ माँ होती है ना, परेशान होगी ना बीवी थोड़े नहीं खाओगे तो बीवी एक दो बार पूछे खेलानी खेलानी खेला लगे हमने लोग जा भारो में जाते नहीं। माँ तो माँ होती है ना, माँ परेशान होगी मेरा बेटा खा का है ना। पीते पीते दूध कभी आ, पीते पीते दूध कभी आ, चल में जब छुप जाते थे खुद ठंडक में, माँ सोती गोदी में हम सो जाते थे, गोदी में हम सो जाते थे। माँ बोली मन भावन मेरा बेटा रूप समान है, जो माँ की ममता ना समझे वो कितना नादान है, वो कितना नादान है। हमको अपने मात पिता पे आज बड़ा अभिमान है जिनके सर पे माँ की ममता, जग में बड़ा इंसान है, जग में बड़ा इंसान है। सुभान अल्लाह बोले दामाद, सुभान अल्लाह। क्या कह रहा था? अरे क्या कह रहे थे? हाँ खाना। माँ परेशान हो गई तो माँ ये बेटा सोचा कि नहीं घरों में रहो नहीं, मियाँ परेशान करता। घर के बाहर में खेत में बाद में एक जंगल था, बड़ा घना जंगल था। बोला जंगल चलो जो वहीं रहे वो, अब कोई डिस्टर्ब नहीं करता। जंगल चला गया, माँ को पता चला मेरा बेटा जंगल चला गया। माँ बेहतरीन पुलाव बनाई, खस्सी का गोश्त बनाई, मुर्गा का गोश्त बनाई, बैगन का भाजी बनाई, आलू का भाजी बनाई, माँ भजल की सब थाल में लेके जंगल चली गई। ए बेटा खेले खेले बुधवा, ए बेटा नहीं खेले गाल पीछी। बेटा है कि खाने को तैयार नहीं, बेटा ने बोला माँ मैं नहीं खाऊं। माँ खाना रख के चली आई, भूख लगी खा लेगा। माँ घर चली आई, ये नौजवान सोचा कि ये खाना के पास बैठेंगे ना तो खाने को जी करेगा। जंगल के इस कोने में खाना छोड़कर जंगल का दूसरे कोने में जाकर सो गया। अच्छा कुछ डाकू लोग डकैती करने के लिए उसी जंगल में मशवरा करने के लिए आता था कि आज कहाँ डकैती करना है, कहाँ हमला करना है। और कुर्बान जाइए डकैत लोग जब जंगल में घुसा ना, देखा कि इतना बेहतरीन खाना थाल में, पुलाव है, मटन है, मुर्गा है, ये डकैत खाना चाहा तो डाकू का जो सरदार था बोला नहीं इस खाने में हाथ मत लगाओ, हो ना हो इस खाने में जहर होगा, कोई हमलों को मारने के लिए ये खाना यहाँ रखा है, किन लोग खाएगा मर जाएगा, तुम तलाश करो जंगल में कोई है कोई होगा पकड़ के घसीट के लिया। डाकू लोग गया देखा सोया हुआ है, बोला तुम ही हो, पकड़ के काला घसीट के लेके आया। डाकू को सरदार बोला ये खाना किसने रखा है, बोला हमारी अम्मी रख के गई है। बोला खाया कहे नहीं, बोला नहीं हम नहीं खाए, बोला नहीं खाए वो मेरा शक सही था इस खाने में जहर है इसलिए नहीं खा रहा था। एक डाकू से बोला 50 जूता इसके माथा में मारो, खाली चानी में मारो। अब जूता बरसना शुरू हो गया तो बेसी ने 25 जूता पर ले ली, बोले बाबा चानी गरम भाग लो, नहीं अब मत मारो हम खेबो खाना खेबो। खेल के खाना 80 की स्पीड से मस्जिद दौड़ी, इमाम साहब लगा, बोले इमाम साहब आप तो सिर्फ ये बताया कि अल्लाह सबको खिलाता है, लेकिन ने बताया कि जे ने खाई अल्लाह ओकरा जूता मारी मारी के खिलावे, ए बात समझ में आबी हमरा, चानी गरम भाग लो हमरा। हाँ नौजवानों अल्लाह से लो लगाओ, अल्लाह से करीब हो जाओ। और अल्लाह कहता है लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून। कुर्बान जाओ मेरा अल्लाह कहता है मेरा बंदा मेरी कुर्बत हासिल करना चाहते हो, मेरी मोहब्बत हासिल करना चाहते हो, मुझसे करीब होना चाहते हो, हो जाओगे लेकिन सुनो तुम्हें वो
चीज खर्च करनी पड़ेगी, कुर्बानी करनी होगी, जो तुम्हें सबसे ज्यादा प्यारी है। तुम्हें वो चीज कुर्बान करनी पड़ेगी मेरे रास्ते में। मेरी कुर्बत मिल जाएगी, मेरी मोहब्बत मिल जाएगी, हम तुम्हारे करीब हो जाएंगे। वो चीज जो तुम्हें सबसे ज्यादा प्यारी हो, तो अभी के जमाने में इससे ज्यादा प्यारा कोई है? अरे बोलो भाई, एक राज ज्यादा प्यारा है तका से? प्यारा से करोगे? बेटा भी ज्यादा प्यारा तका से? मोगिस प्यारा ज्यादा तका से? हर चीज से लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून। मेरा अल्लाह कहता है, मेरी कुर्बत अगर हासिल करना चाहते हो, मेरी मोहब्बत अगर पाना चाहते हो, तो मेरे राह में वो चीज खर्च करो जो तुम्हें सबसे ज्यादा महबूब हो, सबसे ज्यादा अजीज हो, सबसे ज्यादा प्यारा हो। तो पांच आदमी इसमें तैयार होइए। देखिए मेरा सवाल थोड़ा होगा, अल्लाह ने आपको इस्तेमाल दिया, ताकत दिया है, अल्हम्दुलिल्लाह बढ़ा चढ़ा कर इसमें हिस्सा ले सकते हैं। जिसने दुनिया में अल्लाह का घर बनाया, अल्लाह उसके लिए जन्नत में आलिशान घर बनाएगा, आलिशान महल बनाएगा, बेहतरीन घर बनाएगा। और सुनो मुसलमानों, सुनो गुजरी वाला, सुनो फरसा डांगी को, मुसलमानों सुनो, मेरा वादा झूठा हो सकता है, आपका वादा झूठा हो सकता है। मेरा अल्लाह कहता है इन्ना वादल्लाह हक्कुन, मेरा अल्लाह कहता है कि मेरा वादा पक्का वादा है, मेरा वादा पक्का वादा है। दुनिया में तुम मेरा घर बना दो, हम तुम्हारा घर जन्नत में बना देंगे। सुभान अल्लाह, बोले दमा सुभान अल्लाह। है कोई पहला सखी इंशाल्लाह अपनी माँ के नाम पर या अपने बाप के नाम से मक्की मस्जिद में हिस्सा ले लो, 5,000 रुपए देने वाला। कम से कम 5 आदमी इस मजमे में चाहिए। पहला सखी जिसका नाम पहले फहरिस्त में आ जाए इंशाल्लाह, उसके लिए मैं 5 दुआ या 10 दुआ कर दूंगा इंशाल्लाह। मैं देखना चाहता हूँ वो कौन खुश नसीब नौजवान है जो अपनी माँ, जो अपने बाप, जो अपने दादा दादी, अपने नाना नानी, अपने खाला खालू के नाम पर अल्हम्दुलिल्लाह, नकद है नकद दे दो, नकद नहीं है तो अपना नाम लिखा दे, फोन पे है फोन पे कर दो, गूगल पे है गूगल पे कर दो, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, पैसे नहीं है धान धान दे दो अल्हम्दुलिल्लाह। पहला नौजवान कोई मुसलमान है मैं देखना चाहता हूँ। ये कुजरी की सरजमीन है, फरसा टांगी की सरजमीन है, मियाँपुर की सरजमीन है। बड़े बड़े सखी लोग यहाँ पर रहते हैं, दिल वाले लोग रहते हैं, दानी लोग रहते हैं। है कोई पहला नौजवान? मस्जिद शहीद होकर असर नौ बने, जिसमें काफी लागत है 25-40 लाख तक। दोनों हाथ उठा के नारा लगाइए, नारे तकबीर अल्लाह अकबर, नारे तकबीर अल्लाह अकबर, अजमते मुस्तफा अजमते मुस्तफा, नौजवान आने इस्लाम जिंदाबाद माशाल्लाह। अब्दुल अब्दुल रकीब साहब, अब्दुल रकीब साहब, देखिए हम 5,000 मांग रहे हैं, अब्दुल रकीब साहब ने 10,000 रुपए अल्हम्दुलिल्लाह मेरे हाथों में लाकर दिया है अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह हमारे अब्दुल रकीब भाई के दान, अब्दुल रकीब भाई की उम्र में सेहत में जिंदगी में कमाई में घर में दाने दाने में बरकत दे। अल्लाह अब्दुल रकीब भाई के माँ बाप को करवट करवट जन्नतुल फिरदौस में आला साला मकाम अता फरमा दे। आमीन बोले अल्हम्दुलिल्लाह। आमीन आमीन। इदरीस अपने माँ बाप के नाम से 5,000, माशाल्लाह इदरीस साहब अपने माँ बाप के नाम पर 5,000 रुपए अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह इदरीस साहब के दान को कबूल करे, नो इदरीस साहब के माँ बाप को करवट करवट जन्नतुल फिरदौस में आला। ये मास्टर मुन्ना साहब 5,000, मास्टर जनाब मोहम्मद मुन्ना साहब, कहाँ मास्टर साहब है क्या? मास्टर साहब नहीं है, है तो थोड़ा मुसाफा, मास्टर साहब थोड़ा मुसाफा कर लेते, मुसाफा मास्टर कहाँ आ रहे हैं जी? माशाल्लाह हमारे मास्टर साहब आ रहे हैं, मुन्ना साहब आ रहे हैं, हम उनसे मुसाफा करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा भोजपुरी भी सुनाएंगे, भोजपुरी सुनेंगे ना जी? बच्चा सब भोजपुरी सुने पर छोड़ेगा नहीं इंशाल्लाह। मुन्ना साहब आ रहे हैं, ए बेटा साइड हो जाओ। शम्स रजा है असल नाम, बढ़ा दे माशाल्लाह। 2,000 रुपए बाकी लिख लिए शम्स साहब का, 5,000 रुपए 2,000 रुपए
रुपए लिख दिए, उधार लिख दिए, बाकी लिख दिए अल्हम्दुलिल्लाह 5000 रुपए नगद अल्हम्दुलिल्लाह। देखला फायदा भेले ने, ई चली गली फायदा भेले ने, ओकरा फायदा ने भेले, हमरा फायदा भेले अल्हम्दुलिल्लाह, मस्जिद तक फायदा भाई अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह इनार दान तो कबूल करे नो, या अल्लाह इनको उम्र में सेहत में जिंदगी बरकत दे, या अल्लाह शम्स साहब के माँ बाप को करबर करबर जन्नतुल फिरदौस में आला सारा मकाम। आमीन आमीन। कितने लोग हुए? चार हो गए अल्हम्दुलिल्लाह, चार हो गए। मुझे पांच आदमी चाहिए था, पांचवा कोई अल्लाह का शेर है। माँ के नाम पर, बाप के नाम पर, दादा दादी नाना नानी के नाम पर 5000 टका दिए दन इंशाल्लाह। हम अपना जन्नत दस्त दुआ करे देव अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा माँ बहनों के पिंडाल में रजाकार लोग चादर रुमाल लेकर घूमते रहे। मेरी माँ बहनों जहाँ तक हो सके दिल खोल कर आप इस मस्जिद में तामीर करना और ताउन करना। मेरी माँ बहनों तारीख इस्लाम गवाह है, इस दिन के लिए सबसे पहले माल की कुर्बानी औरत ने दी है, तुम उसकी बेटी हो, आज दिल खोल कर मस्जिद में ताबून करना। मेरी माँ बहनों जेवर जेवरात चाहे गले का चैन हो, बीवी किस्वरी के नाम से, बीवी किस्वरी के नाम से इश्तियाक साहब 5000। ये नौजवान अपनी बीवी के नाम पर दिया अल्हम्दुलिल्लाह। क्या कहने, क्या मोहब्बत है, मोहब्बत तो होनी चाहिए, मियाँ बीबी में मोहब्बत होनी चाहिए। एक बात याद रखो मुसलमानों सुनो, बीबी को लुकमा बनाकर खाना खिलाना ये भी नबी की सुन्नत है। कभी लुकमा बनाकर खिला दिया, ये फुदकी में खेल मुंह हम घुसा दिया। लेकिन नौजवानों ये इश्तियाक साहब को मैं सलाम करता हूँ, इनके जज्बे को, हौसले को। इन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह अपनी बीवी के नाम पर 5000 रुपए दान किया है। अल्लाह अल्लाह इन दान को कबूल करे नो। अल्लाह इन दोनों मियाँ बीवी के दरमियान में पना मोहब्बत पैदा फरमा दे। अल्लाह इश्तियाक साहब के माँ बाप को करवट करवट जन्नतुल फिरदौस में आला साला मकाम अता फरमा दे। पांच जन हो गए माशाल्लाह। अल्लाह ने जमीन को 3 दिन में पैदा किया, आसमान को पैदा 3 दिन में पैदा किया, 3 3 6 हुए माशाल्लाह छठे नंबर पर। देखिए हम 5000 मांग रहे हैं, आप 10000 20000 50000 1 लाख 2 लाख 5 लाख 10 लाख दे सकते हैं। अभी रांची में जलसा था, हम 50000 से शुरू किए थे, 50000 से शुरू किए थे, देने वालों ने 5 5 लाख रुपए दिया। ये भाई भाई मिनहास साहब, मिनहास साहब अपने माँ बाप की सेहत याबी के लिए 11000। माशाल्लाह मोहम्मद मिनहास बाबू अपने माँ बाप की सेहत और तंदुरुस्ती के लिए 11000 रुपए दिए हैं। अल्लाह इनके वालिदैन को अल्लाह मुकम्मल शिफाए कामिला, आमीन, शिफाए कुल्ली, शिफाए मुस्तमिर्रा अता फरमा दे। आमीन आमीन। मिनहास बाबू की उम्र में कमाई जिंदगी में बरकत अता फरमा दे। आमीन। इनके मरहूमिन मरहूमात को जन्नतुल फिरदौस में आला साला मकाम अता फरमा दे। आमीन आमीन। पांच जन हो गए अल्हम्दुलिल्लाह, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ने जमीन को 3 दिन में बनाया, आसमान को 3 दिन में बनाया, 3 3 6 हुए माशाल्लाह। छठे नंबर पे कोई मेरा भाई है, एक नौजवान इधर से भी आ रहा है, देखिए छठे नंबर पे आ गया। लीजिए मामा महताब साहब, नानी छो, चलो बोलो दुआ करिए। माशाल्लाह 100 रुपया देखिए बच्चे की मोहब्बत देखिए, ये छोटा सा मासूम बच्चा है, 100 रुपया नानी के नाम से दिया, 100 रुपये कह रहा कि हम वापस लेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह इस बच्चे की नानी को जन्नतुल फिरदौस में आला साला मकाम अता फरमा। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह।
छठे नंबर पे कोई सखी है 5000 रुपए देने वाला इंशाल्लाह तैयार हो जाए। कोई अल्लाह का चहिता बंदा, प्यारा बंदा, महबूब बंदा, बरगजीदा बंदा, अल्लाह का नेक बंदा इंशाल्लाह अपनी माँ, अपने बाबा, अपने दादा दादी, नाना नानी के नाम पर, या हो सके तो अपनी बीवी के नाम पर, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। मुसलमान नौजवानों, ये दौलत यही रह जाएगी, ये खेत यही रह जाएगी, ये सोना चांदी छोड़कर चले जाना पड़ेगा, इसलिए कि कफन में जेब नहीं है। कफन में, अरे बोलो भाई कफन में, एक नौजवान आ रहा है जो कि इधर से आ रहा है, माशाल्लाह, आजा बेटा आजा। हां बैठी गई, अच्छा बहुत तेजी के साथ बैठ ली कि बाप खड़ा होना खतरा है, बैठा। एक देखिए एक नौजवान आ रहा है, माशाल्लाह। देखिए जो देने वाला वो देगा, चाहे रहे या ना रहे, लेकिन देने वाला है इंशाअल्लाह वो देगा। आज जो देने वाला नहीं है ना, ये तकरीर सुनाइए मत, तकरीर खिरा के उल्टा दिए, ये टका नहीं देगा। छब्बीस का है, कर रहे हैं भाई, 26 कोई आंकड़ा है, कोई अदद है, 31 कीजिए तब ना 11 दुआ करेंगे, कर दीजिए 31, ठेकेदार है साहब, 31 हो गया। ऐश नारे तकबीर, अल्लाह अकबर, नारे तकबीर, अल्लाह अकबर। ऐश बाबू अल्हम्दुलिल्लाह 31,000 रुपए अल्हम्दुलिल्लाह, ठेकेदार ठेकेदार हैं ऐश बाबू, अल्लाह इनके ठेकेदारी में बरकत दे, अल्लाह इनके कारोबार में बरकत दे, अल्लाह इनके तिजारत में बरकत दे, अल्लाह इनके माँ बाप को करवट करवट जन्नतुल फिरदौस में आला साला मकाम अता फरमा दे, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जी जहन्नम के 7 दरवाजे हैं, 7वें नंबर पे एक आदमी और तैयार हो, मैं देखना चाहता हूँ वो कौन खुशनसीब नौजवान है। 7वें नंबर पे अल्हम्दुलिल्लाह 5,000 रुपया अपना रात दान करे दो इंशाल्लाह, अपना जो पदस्थ दुआ करे दे वो अल्हम्दुलिल्लाह। 7वें नंबर पे है कोई, 7वें नंबर पे कोई नौजवान भाई, फोन पे है फोन पे कर दिए, गूगल पे है गूगल पे कर दी, अगर गूगल पे फोन पे नहीं है, पैसा नहीं है दान, अल्हम्दुलिल्लाह अपनी नानी अपनी दादी के नाम पर, माशाल्लाह दादा दादी नाना नानी के नाम पर ये बच्चा 500 रुपए दिया है, अल्लाह इनके नाना, आमीन आमीन आमीन। नारे तकबीर, नारे तकबीर, मोहम्मद सऊद बाबू जी बकरा किनारा से 5,000 रुपए अपनी माँ बाप के नाम पर दिया। वही कहा ना मैंने कि माँ माँ होती है, मामो बकरा किनारा, माँ माँ होती है जी। मास्टर कमल साहब के पास बन सैया वापस लेंगे, हम बोले बन सैया के, हाँ पैसा अल्हम्दुलिल्लाह जनाब सऊद, सऊद बाबू की उम्र में सेहत में तिजारत में दुकान में मकान में दाने दाने में बरकत दे, आमीन या अल्लाह, इनके माँ बाप को करवट करवट जन्नतुल फिरदौस में आला साला मकाम अता फरमा दे, आमीन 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 आमीन। माशाल्लाह कैसर ठेकेदार साहब, ठेकेदार कैसर, अल्लाह अकबर, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, कैसर ठेकेदार साहब अल्हम्दुलिल्लाह अपने माँ बाप के नाम पर, माशाल्लाह कितना 20,000 रुपए दान किए हैं, अल्लाह उनके ठेकेदारी में बरकत दे, आमीन, अल्लाह उनके कारोबार में बरकत अता, आमीन आमीन, अल्लाह उनके इस बिजनेस में तिजारत में बरकत अता, आमीन आमीन, या अल्लाह साथ ही साथ उनके माँ बाप को करवट करवट जन्नतुल फिरदौस में आला साहब, आमीन आमीन फरमा दे, आमीन बोले, आमीन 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 आमीन। कतो जन होलो, 8 हुआ, 8 जन होलो, 10 और बस अशरा मुबशरा की तादाद 10 है, 2 आदमी और चाहिए इंशाल्लाह। 90वें नंबर पर कोई सखी, क्या नाम रहमत आलम है, रहमत के बरसते हैं, रहमत के बरसते हैं अनवार मदीने में,
रहमत के बरसते हैं अनवार मदीने में, रहमत के बरसते हैं अनवार मदीने में, रहमत के बरसते हैं अनवार मदीने में, रहते हैं दो आलम के सरकार मदीने। नारे तकबीर, नारे तकबीर, ठिकादार दो आलम के सरकार मदीने में। रहमत ठिकादार 15,000 नहीं नहीं 15 मत कीजिए, 15 का जो अदद है ना, अदद हजरत हमसे पूछ लीजिए ना, ये 15 का अदद है और रहमत नाम है। अल्लाह अल्लाह, 21 कीजिए, 21 15 को 21, हाँ 21 कर दे, 21 कर दे, हाँ 21,000 रहमत ठिकादार, 21,000 नारे तकबीर, अल्लाह अकबर। अल्लाह हमारे रहमत बाबू के दान को कबूल करे, आमीन आमीन, इसके ठेकेदारी आमीन आमीन, बिजनेस में इसकी तिजारत आमीन आमीन, या अल्लाह इसके घर में दाने दाने में बरकत दे, या अल्लाह इनके बाल बच्चों की उम्र में सेहत में बरकत दे, आमीन आमीन, इनके मां-बाप को करवट करवट जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम अता, आमीन आमीन। नौजवान हो गए, बस लास्ट लास्ट चाहिए इंशाल्लाह 10वें नंबर पे ये नौजवान आ रहा है, देखो। अच्छा बहुत जल्दी बैठली, खड़ा हुए बड़ा खतरा थी, बैठो जल्दी। ए माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह 10वें नंबर पे कोई सखी, रहमत के बरसते अनवार मदीने में, रहते हैं दो आलम के सरकार मदीने में। मदीना कौन कौन जाएंगे हाथ उठाइए, इंशाअल्लाह मुमकिन है गुनहगारो, मुमकिन है गुनहगारो, मुमकिन है गुनहगारो तकदीर बदल जाए, मुमकिन है गुनहगारो तकदीर बदल जाए, मुमकिन है गुनहगारो नारा तकबीर, नारा तकबीर। ए मोहम्मद इसरारुल हक साहब, माँ बाप के लिए, नाना नानी के लिए अल्हम्दुलिल्लाह ये 10,000 रुपए अल्हम्दुलिल्लाह। इसरारुल हक साहब, माँ बाप, नाना नानी के लिए 10,000 10,000 जिंदगी में कमाई में बरकत दे, या अल्लाह इनके माँ बाप को, नाना नानी को, आमीन आमीन आमीन, कब्र को कुशादा फरमा, आमीन आमीन। एक छोटा सा बच्चा 500 रुपए अल्लाह बेहद कबूल फरमा, आमीन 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 आमीन। पूरे एक माह की तनख्वाह कितना? ये जनाब मास्टर जाफर साहब, मास्टर जाफर साहब पूरे एक महीने की तनख्वाह देंगे, जो भी हो 25, 35, 30 दे दिए हैं, दे दिए हैं मास्टर जाफर साहब, मास्टर जाफर। हम तो कहते हैं कि अल्लाह इसका इसकी तनख्वाह कम से कम 70,000 रुपए करते, बड़ी कुर्बानी रहती है इनकी। इमाम साहब तनख्वाह 6,000, इमाम साहब सदर साहब बोलियो तनख्वाह पर हवन नहीं है जी, हो नहीं है जी, हो तो सूझे जा नहीं हो राणा का नाम जा जा, इमाम साहब चुप है गई। अब सदर साहब अगर बेटा अगर नौकरी मिलने वाला है, इमाम साहब दुआ करिए नमाज के बाद एकदम बेहतरीन नौकरी हमारे बेटा मिल जाए, बोले ठीक है ये कर दो, बस सलाम फिर एक बार दुआ करके कि या अल्लाह ये हमार सदर साहब अगर बेटा के नौकरी मिलने वाला जी, या अल्लाह इकरा नौकरी रंग को दियो, जितना तनख्वाह हम रोजी वहतना तनख्वाह ही ग्रो भी हुए सदर साहब के होश भगली मस्जिद में। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे मास्टर जाफर साहब, ये पूरे एक महीने की तनख्वाह जितनी भी हो इन्होंने दान किया है, अल्लाह इसकी कमाई में बरकत दे, अल्लाह इस दान को कबूल करे, आमीन आमीन, उम्र में सेहत में जिंदगी, आमीन आमीन, बरकत दे अल्लाह हमारे मास्टर जाफर साहब के माँ बाप को करवट करवट, आमीन अता फरमा दे। तो ये शेर सुनिएगा,
और कुछ लोग देना चाहते हैं। वो मुमकिन है गुनेगारो, मुमकिन है गुनेगारो, मुमकिन। ये डाली दो काम है थी। अल्हम्दुलिल्लाह रहमत नाम है। ये शेर सुनिए रहमत बाबू की तरफ से। रहमत के बरसते हैं अनवार मदीने में, रहते हैं दो आलम के सरकार मदीने में। मुमकिन है गुनहगारो तकदीर बदल जाए, मुमकिन है गुनहगारो, मुमकिन है गुनहगारो तकदीर बदल जाए। जाकर तो जरा देखो एक बार मदीने में, बेशक बेशक। जाकर तो जरा देखो एक बार मदीने में, रहमत के बरसते हैं अनवार अनवार मदीने। एक महीने की तनख्वाह जनाब मास्टर वसीकुर रहमान साहब। नारे तकबीर, नारे तकबीर, जनाब मास्टर वसीक साहब जिंदाबाद, जिंदाबाद। वसीकुर रहमान साहब पूरे एक माह की तनख्वाह 46,000 रुपए तनख्वाह, 40,000 रुपए मस्जिद में दिए, 6,000 रुपए उन्होंने अपने पास रखा। ये हौसले की बात है, जज्बे की बात है, मोहब्बत की बात है, अखलास की बात है, खुलूस की बात है। अल्लाह इनके इस जज्बे को अपनी बारगाह में कबूल अता फरमा ले। अल्लाह इनके इस नेक अमल को अपनी बारगाह में कबूल अता फरमा ले। अल्लाह मास्टर वसीकुर रहमान साहब की उम्र में, सेहत में, जिंदगी में, कमाई में, दाने दाने में बरकत दे। या अल्लाह इनके माँ बाप को करवट करवट जन्नतुल फिरदौस में आला साला मकाम अता फरमा। और कोई लोग हैं और कुछ लोग देना चाहते थे कि ये कुजरी फरसा टांगी है भाई, मैं जानता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, बड़े बड़े सखी लोग यहाँ पर रहते हैं मेरे भाई। अल्लाह अकबर कबीरा। अब देखिएगा ना कोई चाहेगा जमीनें दे देगा एक बीघा मस्जिद को, जाओ झमेले खत्म हो। कोई गाड़ी दे देगा, कोई जमीन दे देगा, ये कुजरी है भाई अल्हम्दुलिल्लाह। आदमी कुछ भी कर सकता है, ये फरसादांगी मियांपुर का मुसलमान है। अल्लाह के रास्ते में खर्च करने के लिए कभी पीछे नहीं रहता। हम उड़ीसा में जलसा करते पूरे हिंदुस्तान घूमते हैं, हम यहाँ का मिसाल देते हैं, कुजरी का नाम लेते हैं, फरसादांगी का नाम लेते हैं मेरे भाई, हम मिसाल देते हैं लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। और कोई भाई मेरे हैं जो माँ बाप की सालो सवाब की नियत से कुछ देना चाहता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। पूरे एक महीने की तनख्वाह जनाब मास्टर मुसीबुल हक साहब, मसीबुल हक, मास्टर मसीबुल हक साहब, माशाल्लाह पूरे एक माह। आमीन आमीन। लिखिए डायरी। आमीन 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 आमीन। माशाल्लाह देखिए मैंने कहा था ना जमीन देगा अवैध साहब, ये कट्ठा जमीन अवैध साहब है और दिल्ली में है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह करे वो सऊदी चला जाए। रामीन बोलो हो दिल्ली ज्यादा कमाई सऊदी से नहीं, ये कट्ठा जमीन दिया, ये कट्ठा जमीन दिया। अल्लाह उनकी इस अमल को अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले। आमीन आमीन। अल्लाह उनकी उम्र में, सेहत में, जिंदगी में, आमीन आमीन, ईमान में, अमल में बरकत अता फरमा दे। या अल्लाह उनके माँ बाप को करवट करवट जन्नत में दाखिल फरमा दे। माशाल्लाह डॉक्टर मोहम्मद अनवारुल हक साहब, अपने माँ बाप डॉक्टर मोहम्मद अनवारुल हक साहब, 2500 रुपए अपने माँ बाप के नाम से। हमारे अनवारुल भाई की उम्र में डॉक्टर अनवार। आमीन आमीन। ऐ नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, बीबी आसमा खातून ये कट्ठा जमीन अल्हम्दुलिल्लाह। ऐ हाय कैसे नहीं बनेगी मस्जिद, मोदी जी आप यहाँ मस्जिद को गिरा रहे हो, योगी कितनी मस्जिद गिराओगे, तुम
गिराते गिराते थक जाओ, रोए हम बनाते बनाते नहीं थक। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, इसलिए कि हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी जमीन है, सोना है, चांदी हर चीज है, जान तो है, जब तक जान रहेगी अल्हम्दुलिल्लाह हम मस्जिद बनाते रहेंगे, मदरसा बनाते रहेंगे, खानकाह बनाते रहेंगे। और कुर्बान जाओ हमारी ये बहन आसमा खातून ने इकट्ठा जमीन दिया, अल्लाह इन दंड कबूल करे, अल्लाह इस बहन की उम्र में सेहत मजीद, आमीन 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 आमीन, बच्चों की जिंदगी बरकत, आमीन, अल्लाह इनके शोहर की उम्र दराज अता फरमा दे, आमीन, इस बहन के माँ बाप को करबट करबट जन्नत दोस्त माला सलाम मकाम अता फरमा, आमीन। मोहतरम रफीक साहब, रफीक साहब 5000, अल्हम्दुलिल्लाह 5000 टका दिए छे, या अल्लाह इना दंड कबूल करे नो, या अल्लाह आमीन आमीन, घर में बरकत दे, या अल्लाह रफीक भाई के मां बाप को करबर कर बचा ना, तुझसे दोस्त माला सलाम मकाम अता फरमा दे, आमीन ब्रदर, अल्हम्दुलिल्लाह आमीन। दस हजार और इकट्ठा जमीन, साहब 10,000 रुपए तो देके गए, लेकिन ये कट्ठा साथ ही साथ जमीन भी देंगे अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह इनके दान को कबूल करे नो। बताइए बताइए बताइए, ये जलसा सबसे अलग है कि नहीं है? दान में ताऊन में ये जलसा सबसे अलग है कि नहीं है? कोई जलसे में पैसा देता है, सोना देता है, चांदी देता है? गुजरी के लोग अपनी अपनी जमीनों को भी वक्फ कर रहे हैं, जमीन को भी दान कर रहे हैं, जमीन भी चंदा में दे रहा है। ये हौसले की बात है, जज्बे की बात है, मोहब्बत की बात है, खुलूस की बात है, अखलास की बात है। माशाल्लाह, ए लगा बैल अब्दुल हन्नान साहब का बैल, अच्छा बैल अभी बाछी के थी, कोई एक तो बाछी दे दिए, मजमा में से कोई छा, कोई कोई खड़ा बैगे तो इंशाल्लाह हाँ हम बाछी दे देंगे, दो को गौरू रहेगा, ठीक रहेगा। अब्दुल मन्नान साहब के दान को कबूल करें, अल्लाह उनकी उम्र में सेहत में जिंदगी बरकत अता फरमा, उनके माँ बाप को करवा, आमीन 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 आमीन। कोई कुछ देना चाहता है इंशाल्लाह, अच्छा 1,500, 2,000, 3,000, 4,000 आपके पॉकेट में जो है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, आप दान कर सकते हैं, मना नहीं, लेकिन हम यही चाहेंगे कि इस मस्जिद को शहीद किया जाएगा, शहीद करके मस्जिद बनाना है, काफी खर्च है मेरे भाई, काफी खर्च है, ये मस्जिद आप नहीं बनाएंगे, कौन बनाएगा? 55 लाख रुपए की लागत है, 55 लाख रुपए की लागत, कुजरी के लोग देंगे, फरसा डांगी मियापुर के लोग देंगे, और कौन बनाने आएगा मेरे भाई? अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। ए नारे तकबीर, अल्लाह अकबर। हजरत मौलाना महताब साहब दामाद बरकातहुम के भाई ने अपने माँ बाप के नाम पर ये कट्ठा जमीन, दादा दादी नाना नानी माँ बाप के नाम पर ये कट्ठा जमीन, यानी 3 कट्ठा जमीन हो गई, अब तक 3 कट्ठा जमीन अल्हम्दुलिल्लाह हो गई। अल्लाह हमारे मौना महताब साहब के भाई के दान को कबूल करे नो, या अल्लाह उनकी उम्र में सेहत में जिंदगी में ईमान और अमल में बरकत दे, अल्लाह उनके भी माँ बाप को करवट करवट जन्नतुल फिरदौस अला मकाम अता फरमा दे। और कोई मेरा भाई और मेरा कोई मुसलमान क्या कहते हैं, मेरा नौजवान कोई देना चाहता है, माँ बहनों के पिंडाल में रजाकार लोग चादर रुमाल लेकर, राजा नगर से हाजी ताजुद्दीन साहब 2,000 रुपए, नगर से हाजी ताजुद्दीन साहब अल्हम्दुलिल्लाह 2,000, अल्लाह हाजी साहब की उम्र में सेहत में जिंदगी बरकत दे, आमीन आमीन। अल्लाह उन्हें शिफा कामिला अता फरमा, शिफा आजिला, शिफा मुश्तमिला, अब्दुल हन्नान साहब जी, अल्लाह उन्हें मुकम्मल सेहत और तंदुरुस्ती, ए नौजवान यारा आने दो इधर, आएंगे इंशाल्लाह आएंगे, वो इधर आ रहे हैं, स्टेज पर आ रहे हैं, शायद स्टेज पर आ रहे हैं, जा रहे हैं, अच्छा आएंगे इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और कोई कुछ देना चाहते हैं इंशाल्लाह, और कोई कोई कुछ देना, देखिए ऐसे खामोश बैठे रहिएगा मस्जिद नहीं बन पाएगी,
आपको आगे बढ़ना होगा, कदम आगे बढ़ाना होगा, तब जाके ये मक्की मस्जिद दोबारा शहीद करके तामीरी काम मुकम्मल किया जाएगा। तो मेरे भाई थोड़ा कदम को आगे बढ़ाना होगा, हौसले के साथ, जज्बे के साथ, मोहब्बत के साथ आपको आगे बढ़ना होगा, तब जाकर कामयाबी मिलेगी। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। ए भाई चादर रुमाल लेकर कुछ बच्चे घूम जाए भाई, जिसको जो देना होगा चादर रुमाल में दे देगा। ए बाबू चादर रुमाल पकड़िए तो, पकड़िए तो, अरे उठो ना भाई, शर्माते क्या, पकड़ो ना जल्दी जल्दी, इधर वाले भी पकड़ ले थोड़ा चादर रुमाल, चादर रुमाल पकड़िए। ए बेटा जल्दी से पकड़ लो, ए बेटा ए उधर पकड़, अरे मस्जिद का जलसा है, अल्लाह सवाब ना देगा बेटा। जी बैठ जा। अल्लाह ये हमारे हजरत अल्लाह मौलाना साकिब साहब दामाद बरकातहु के जाने से 10 बोरी सीमेंट दादा दादी वालदेन के लिए, 10 बोरी सीमेंट जनाब हजरत मौलाना साकिब साहब। अल्हम्दुलिल्लाह वाह वाह वाह, हजरत अल्लाह मौलाना साकिब साहब दामाद बरकातहु के तरफ से 10 बोरी सीमेंट। ए अल्लाह हमारे हजरत के दान को कबूल करे ना, ए अल्लाह हमारे हजरत की उम्र में आमीन आमीन, बाल बच्चों की उम्र में बरकत अता फरमा, या अल्लाह हमारे मौलाना साकिब साहब के दादा दादी नाना नानी वालदैन ए अल्लाह सबको करवट करवा जन्नतुल फिरदौस में। देखो तीसा अपने पति मरहूम के नाम पर, तैसा नाम से माशाल्लाह दो अदद बाली सवेरा मरहूम के नाम से अल्हम्दुलिल्लाह 100 रुपया। अल्लाह हमारी बहन के दान को कबूल करे नो, अल्लाह इनके मरहूम मरहूमात को करवट करवा जन्नत। भाई जाने की फजा ना बनाए, जाने की फजा ना बनाए, अगर कोई किसी जरूरत के तहत जा रहे हो तो बराहे करम अपनी जरूरत को पूरा करके उतनी ही जल्दी पिंडार और शामियाने के नीचे आ जाए।